का वेंटिलेटर है सर्वो एस। ये आज इंस्टॉल हो गया है। अभी रनिंग टेस्ट पास हो रहा है, ऑलरेडी पूरा पास्ड है और ये आप यूज़ कर सकते हैं। नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों। देख सकते हैं हमारा हॉस्पिटल में आज न्यू वेंटिलेटर आया है, इंस्टॉल हो रहा है। मैक्विट कंपनी का मॉडल नंबर सर्वो एस, बहुत अच्छा वेंटिलेटर है। देख सकते हैं न्यू वेंटिलेटर। स्टार्ट हो गया है, देख सकते हैं न्यू वेंटिलेटर। इस वेंटिलेटर में बहुत सारा मोड रहता है। वॉल्यूम कंट्रोल, प्रेशर कंट्रोल, एसआईबी मोड, पीआरवीसी मोड, सीपीएफ। बहुत अच्छा कंपनी का है ये, मैक्विट कंपनी, मॉडल नंबर एस। बहुत अच्छा है ये वेंटिलेटर। इस वेंटिलेटर में काम करने में बहुत मज़ा आता है। देख सकते हैं न्यू वेंटिलेटर स्टार्ट हो गया है। आर्टिफिशियल लंग से अभी स्टार्ट कर दिए हैं। देख सकते हैं अभी हमारा न्यू वेंटिलेटर स्टार्ट हो गया है। आरोग्यम सुपर फैसिलिटी हॉस्पिटल आईसीयू में आज न्यू वेंटिलेटर आया है, स्टार्ट हो गया है। ये देख सकते हैं आर्टिफिशियल लंग्स है। इस वेंटिलेटर में काम करने में बहुत मज़ा आता है। मैक्विट कंपनी का है, सर्वो एस मॉडल नंबर, बहुत अच्छे हैं। इस वेंटिलेटर में काम करने के लिए कोई भी स्टाफ जल्दी से जल्दी सीख जाते हैं। इसका सेटिंग अच्छे है, ऑपरेटिंग करने के लिए बहुत कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। देख सकते हैं मैक्विट कंपनी का सर्वो एस मॉडल वेंटिलेटर है, बहुत अच्छे हैं। देख सकते